अरे चंपा बहन, तुम टेंशन मत लो। जब तक मैं यहाँ पर हूँ ये साला कहीं पे भी नहीं भाग पाएगा। अब क्या करे भाई, चल आ बचाते हैं उसे। मोटे ये देख लो, लूज मोशन की दवाइयाँ हैं और इसे मोटी को खिलानी है। ये ले और काम में लग जा फटाफट। और मोटे ये दवाइयाँ सीधा उस मोटी के मुंह में डाल देना। भाई तू टेंशन मत ले, मैं पहले बहुत बड़ा निशानेबाज हुआ करता था। अबे साला ये क्या हो गया, ये तो मेरे ही मुंह में चला गया। अबे यार पेट खराब हो गया, भागना पड़ेगा यार। बाथरूम में भी पानी नहीं है। चलो पत्ते से ही काम चल जाए, कोई बात नहीं। नेक्स्ट पार्ट के लिए सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों।